ने किसान को कहा, धन्यवाद, आपने मेरी जान बचाई। किसान ने कहा, कोई बात नहीं, मैं किसी की मदद करने में विश्वास करता हूँ। शेर ने किसान को देखा और सोचा, मुझे पता चला है कि भूख ही नहीं बल्कि दया भी महत्वपूर्ण है। शेर ने फिर कभी किसी जानवर को नहीं खाया। वह हमेशा दूसरों की मदद करने की कोशिश करता था। ये कहानियां हमें नैतिक मूल्यों और जीवन के महत्वपूर्ण सबक सिखाती हैं। हम इन कहानियों से सीख सकते हैं कि सच्ची दोस्ती, दया, धैर्य, साहस और सच बोलना कितना महत्वपूर्ण है।